कौन सी गाड़ी इस लोहे की टैंक में टकराकर अपनी जान गंवा देगी? चलो देखते हैं। मुझे तो लगता है यही वो ट्रक है जो आज इस लोहे की टैंक में टकराकर अपनी जान गंवा देगी। मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है, मैं पास कर दूंगी। लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे दोस्तों को शेयर करना होगा। और यह तो सच में यही गाड़ी थी।